चलो भाई आ गई जा गई 20 रुपये प्लेट आज का आखिरी और अंतिम दिन। आज के बाद कल नहीं। 20 रुपये प्लेट मुर्गे की बिरयानी आज के बाद कल नहीं। फिर मत कहना कि नहीं मिल पाई। आज आखिरी दिन है। फिर मुलाकात होगी नए साल मुहर्रम में। नए साल में मुलाकात होगी। 20 रुपये प्लेट आ गई भाई। 20 रुपये प्लेट मुर्गे की बिरयानी गरीबों का मसीहा किंग भाई आ जाओ। 20 रुपये प्लेट मुर्गे की बिरयानी लग गई यहाँ पर। आज आखिरी दिन है बिरयानी का। फिर बच्चे दूर से दाव नहीं मारना। अस्सलाम वालेकुम। आपको मालूम है नहीं आज बिरयानी का आखिरी देखिए हमारे भाई लोग खा रहे हैं। ये देखिए ये बिरयानी लग चुकी है। आज आखिरी दिन बिरयानी का। हमारी दुकान का आखिरी दिन है। इंशाल्लाह मुहर्रम मिलेगी हमारे पकाने वाला मामा बावर्ची। ये देखिए ये हमारा बावर्ची ये पकाता है 20 रुपये प्लेट मुर्गे बिरयानी। कहीं नहीं देख लीजिए हमारे अच्छा है। रायता पैक कर रहे हैं और ये बिरयानी पैक हो रही है। ये हमारे शब्बीर बावर्ची आ गए हमारे बड़े भाई। आज बिरयानी का आखिरी दिन है। आज आखिरी दिन है बिरयानी का। आज के बाद कल नहीं मिल पाएगी। नहीं शब्बीर भाई हम मुहर्रम में नए साल मुलाकात होगी। यही रेट में 20 रुपये में इंशाल्लाह मुहर्रम मुलाकात होगी। 20 रुपये देखिए दे रहा है और देख रहे हैं 20 रुपये प्लेट मुहर्रम मुलाकात होगी। आधे घंटे की डालना है ना। 20 रुपये की चखना ला भाई। पैक कर देना। कर बजे वीडियो है ये टमाटो ठीक है ठीक ला रायता बना के जब बनाए तो क्या हुआ रायता बहुत गजब। रायता गजब वाला भाई। ये लो भाई रायता ले और कुछ है बस बस ये लो भाई ये लो रायता लो ये लो रायता लो भाई रायता के ले लो। आज आखिरी दिन है। आज आखिरी दिन कितना देगा कि बिरयानी चला गई। एक प्लेट को आज आखिरी दिन है। बिना करे कि भाई बिरयानी कहाँ गई। नहीं आओगे चलो ले भाई। अल्लाह खिला रहा भैया दीदी अल्लाह खिला रहा है इसलिए बेच रहे हैं। 20 रुपये कुछ कमा नहीं रहा अल्लाह के भरोसे चल रहे हैं। भैया गलत है। कैसी बिरयानी बनी है। कैसी बनी बिरयानी भाई आप लोग बताओ। हाँ भाई बताओ ना कैसी बिरयानी बनी। एक और दे रहा भाई दे रहा है।